हेलो दोस्तों, अगर आपके पास भी कुछ इस प्रकार की लड़ी पड़ा हुआ है जो कि ख़राब हो चुका है, तो आज की इस वीडियो में हम इसी लड़ी को जो है ठीक करना दिखाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले तो हम एक देख सकते हो 220 वोल्ट का एसी बोर्ड ले लिया है और अभी हम इस लड़ी को आपको चेक करके दिखाते हैं। तो भाई जैसे ही हमने देखो लाइट लगा दिया है, मतलब एक जो चेन है वो जल रहा है और एक के बाद एक नहीं जल रहा है। तो इसका सलूशन क्या है आज की इस वीडियो में हम इसी को दिखाएंगे। देखो दोनों लाइट की एक ही मतलब प्रॉब्लम है। तो उसके लिए सबसे पहले तो आप एक मल्टी पावर सप्लाई ले लेना है जिसके अंदर से आपको मल्टी वोल्टेज मिलेगा। तो देखो हमने इसको 24 वोल्ट पर सेट कर दिया है। तो इसका आउटपुट हम देख लेते हैं। तो देखो ये बहुत ही अच्छे से मतलब जो है वोल्टेज दे रहा है। और अभी आपको क्या करना पड़ेगा, 2 सुई लेना पड़ेगा और उसके पीछे जो है एक रेड वायर और एक ब्लैक वायर को जोड़ के जो पावर सप्लाई है उसके साथ जोड़ देना है कुछ इस प्रकार से। और अभी गाइस हम जो नहीं जल रहा है बल्ब उसको हम देख लेते हैं। देखो एक ये नहीं जल रहा है और इसके बाद एक के बाद एक जो है नहीं जल रहा है। तो इसी तरह आपको 5 या 10 लाइट जो है उसको ले लेना है और उसके अंदर जो है सुई को घुसाना है। तो देख सकते हो हमने काफ़ी सारा जो है लाइट ले लिया है और अभी इसके साथ मतलब अंदर हम पीछे के साइड से सुई को जो है घुसाते हैं और जो सामने वाला वायर है उसके साथ हम एक सुई को जो है लगाते हैं।